अभी तक 50% क्रिएटर लोगों को नहीं पता इस ऐप के बारे में। आप भी एक यूट्यूबर हो और वीडियो क्रिएटर हो, क्या आप भी परेशान हो गए हो साउंड इफेक्ट ढूंढ ढूंढ कर और दिक्कत आ रही है साउंड इफेक्ट ढूंढने में? चलिए बताता हूँ। को सिखा रिया है, दिखा नहीं रहा हूँ, बता रहे हैं। वो एप्लीकेशन जिसके अंदर आप हर साउंड इफेक्ट फ्री में डाउनलोड कर सकते हो, वो भी फ्री में, और इसको आपको कोई चार्जेस नहीं देना है और आपको कहीं ढूंढना नहीं है। सिर्फ ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो और जो भी ट्रेंडिंग साउंड है उसको सर्च कर लो। फटाफट से बताता हूँ मैं इसको कैसे डाउनलोड करना है और कहाँ से डाउनलोड। सबसे पहले चले जाना आपको गूगल ऐप में। गूगल ऐप में जाने के बाद आपको सर्च करना है माई इंस्टेंट ऐप, जैसे कि मैंने ऊपर सर्च करके रखा है, उस पर आपको क्लिक करना है। फर्स्ट लिंक पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने डाउनलोड करने के लिए आपको ये ऊपर 3 डॉट पे क्लिक करना है। 3 डॉट पे क्लिक करने के लिए इंस्टॉल एप्लीकेशन पे क्लिक करके इंस्टॉल कर देना। आप एप्लीकेशन एंजॉय करिए। और वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी हो तो ही लाइक करना, और चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। पर सब्सक्राइब तभी करना अगर आपको लगा हो कि मेरा ये वीडियो नॉलेजेबल है, तो ही लाइक करना और सब्सक्राइब करना, बाकी मत करना।